ऊपर से पहाड़ गिर रहा हो देखी सोच इस कारण ये बंद था और अभी भी शायद वन वे देखिए देख सकते हो फुल पावर ऐसे गाड़ियां तो आ रही है। सो हेलो गाइस आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल की नई वीडियो में। सो बस गाइस अभी फिर शाम के हो रहे हैं 6:30 और आज मैं जा रहा हमीरपुर और साथ में बहन जा रही है। सो बस चलते छोटे से काम है तो उनको फिर पूरा करते और आपके लिए एक प्यारा सा मोटो व्लॉग करते फिर और एक व्लॉग भी बन जाएगा फिर। तो बस चलते हैं फिर मैं रेडी हो चुका हूँ हेलमेट पहनते और चलते फिर। गाइस ये रहा हेलमेट देखिए। सो चलते फिर और ऐसा कुछ वेदर है देखिए काफ़ी प्यारा मौसम है। तो बस गाइज फिर निकल चुके हैं घर से जाते हमीरपुर फिर मज़े से। बाकी वीडियो एंगल देख सकते हो काफ़ी सही आ रहा है। यहाँ पहुँच चुके हैं ब्लू स्टार देखिए और एक तो यार विंड नॉइस काफ़ी ज़्यादा आ रही होगी बट चल मार्केट है और ट्रैफिक देख सकते हो ट्रैफिक लग गया। एक तो गाइस रोड बंद है बट अब खोल दिया है। पहले जैसे लैंड स्लाइड हुई थी सो बंद था बट अब खोल चुका है। सो आपको बताते कि लैंड स्लाइड कहाँ जैसे हुई थी। अच्छा गाइस ओ यार आगे देखो गाइज आप मिट्टी देख सकते हो फुल पावर ऊपर से पहाड़ गिर रहा हो देखिए सोच इस कारण ये बंद था और अभी भी शायद वन वे देखिए देख सकते हो फुल पावर ऐसे गाड़ियां तो आ रही है बट देख सकते हो पूरा पहाड़ आ चुका है नीचे देखिए और जितने भी लोग हैं सारे देख रहे हैं कि ऊपर से सारा पहाड़ ही नीचे आ गया था।
और आगे भी काफ़ी ज़्यादा लैंडस्लाइड हुए देखिए, अब तो क्लियर कर दिया इन्होंने। यहीं पर भी देख सकते हो आप, और गाइस आगे भी पेड़ गिरे हुए देखिए, और ये और आगे लैंडस्लाइड हुआ देखिए। आप आगे लैंडस्लाइड चेक करें देखिए, ओए यार यहीं पे तो पूरा पहाड़ी आ चुका है देखिए। ये देख सकते हो आप फुल पावर। सो देख सकते हो गाइस हिमाचल में काफ़ी ज़्यादा तबाही हुई है बारिश की वजह से, पूरे पहाड़ी नीचे आ चुका है ऊपर से है। देख सकते हो आप पेड़ गिरे हुआ यहीं पर भी। सो इसी कारण ये बंद किया था रास्ता, क्योंकि पूरा हाल हो गया था। और ये आ गया ट्राला स्टैंड हमीरपुर, और यहीं पर भी गाइस पेड़ गिरे हुए देखिए। सो देख सकते हो फुल तबाही हो गई थी हिमाचल में। और ये आ गया यही बस स्टॉप, और अभी फिर हम पहुंचने वाले हैं गांधी चौक। और गाइस यहीं से गांधी चौक की मार्केट शुरू होगी देखिए। Everything just feels like a test that I fail, so depressed.